हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज फिर से नई वीडियो में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये बहुत ही छोटा सा ब्लूटूथ एम्पलीफायर। देख लो, इसका नाम है JLH-BT003। JLH-BT003। आज मैं इसको टेस्ट भी करूँगा और इसके बारे में सभी जानकारी भी दूंगा। देख लो दोस्तों, ये है JLH-BT003। इसके अंदर आपको इको माइक भी देखने को मिल जाएगा, IR सेंसर भी, और ये USB और ये मेमोरी कार्ड के लिए स्लॉट हो गया। इस पर आप यहाँ पर ऑक्स लीड भी लगा सकते हो, और ये यहाँ पर इसका चार्जिंग पॉइंट, और ये ऑन ऑफ। इसके अंदर इनबिल्ड ब्लूटूथ आता है, और ये आपके 5 वोल्ट के 2 स्पीकर को अच्छी तरह से ऑपरेट करेगा। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो मैं स्क्रीन पर व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा अपना, आप इसे वहाँ से ख़रीद सकते हैं। तो चलिए, वीडियो आज ज़्यादा लंबी नहीं बनाऊंगा, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लो। तो ठीक है, अब मैं एक बैटरी ले लेता हूँ और 2 स्पीकर, अभी इसको टेस्ट भी करेंगे। इसे पावर देने के लिए आप इस तरह की एक बैटरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये फ़िलहाल डेड है, इसमें करंट नहीं है, मतलब पावर नहीं है, डाउन है। तो मैं ये अपने पावर बैंक की बैटरी का इस्तेमाल करने वाला हूँ। ये 3.7 वोल्ट से ऑपरेट होता है, और मैं इसका साउंड टेस्ट इस छोटी सी किट से करने वाला हूँ। ये देख लो, ये 3 वोल्ट के स्पीकर है नियोडिमियम मैग्नेट में। ये तो मुझे पता नहीं किस चीज़ के लिक्विड है ये। देख लो, अगर आप ये भी ख़रीदना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करो, मैं आपको इनकी सारी जानकारी दूंगा और कब तक अवेलेबल करवा दूंगा, वहाँ पर आप मुझसे सारी बातें कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं इसमें पावर इन। और मैं इस बोर्ड के बारे में एक बात और बता दूँ आपको, ये ओरिजिनल बोर्ड है। वैसे तो है ये मेड इन चाइना, और ये बोर्ड जो है ये शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन से भी लैस है। अगर आप इसमें रिवर्स में ये वायर कनेक्ट कर देते हो तो ये बोर्ड डैमेज नहीं होगा, ये फिर भी चलता रहेगा जब आप इसे सही तरह से कनेक्ट करोगे। तो चलिए अब करते हैं एक नॉन कॉपीराइट सॉन्ग प्ले। दोस्तों देख लो कितना अच्छा साउंड दे रहा है ये दोनों स्पीकर। अगर आप ये भी ख़रीदना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप पर स्क्रीनशॉट लेकर भेजना, और अगर आप ये ख़रीदना चाहते हैं तो भी मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करना। और मेरे पास और भी कई तरह के स्पीकर है, वो भी मैं एक बार आपको दिखा दूं। ये वाले स्पीकर देख लो दोस्तों, कुछ इस प्रकार का है। JBL डबल मैग्नेट में स्क्रीनशॉट ले लो। अगर आप ये सबसे सस्ते प्राइस में ख़रीदना चाहते हैं तो मुझे स्क्रीनशॉट लेकर व्हाट्सएप पर मैसेज करो, मैं आपको ये सबसे सस्ते और
ओरिजिनल भेजूँगा बिल्कुल। तो देख लो। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।